શિયાળાની ઠંડીમાં ગરમા ગરમ વાનગી ખાવાની મજા તો કંઈ ઓર જ છે આજે કઈ વાનગી શીખવાના છે એ પણ શિયાળાની તે જાણવા માટે શરૂ કરીએ વાઘ બકરી ચા પ્રેઝેન્ટ ફૂડ કોર્ટનો સફર તમારી ફૂડી ફ્રેન્ડ સૌમ્યાની સાથે દર્શક મિત્રો રોજ અમે તમને અવનવી વાનગી પીરસતા હોઈએ છીએ નવી વાનગી શીખવા આપણે આવી ગયા છીએ રશ્મિના ઘરે ચાલો તો તેમના પાસેથી જાણીએ કે તે આપણને આજે કઈ વાનગી શીખવાડવાના છે हेलो रश्मि कैम छो जी मैं ठीक हूँ आपके से हूँ भी मजा माँ दर्शक मित्रों ने आज कई वानगी सीखवाड़वाना चाहो आज हम बनाने जा रहे हैं बैंगन का भरता जी बैंगन का भरता हम बना रहे हैं जी ठीक है तो सबसे पहले सामग्री देख लें जी इसके लिए हमें लगेगा प्याज जी हरी मिर्च जीरा जी टमाटर जी गरम मसाला हल्दी जी नमक धनिया पाउडर जी लाल मिर्च पाउडर और ऑफकोर्स जी बिल्कुल तो शुरुआत कहाँ से करनी है हमें पहले हमें बैंगन को भूनना पड़ेगा ठीक है उसके लिए पहले हम इसे अंदर पील करेंगे ठीक है कोई भी आप नाइफ ले सकते हैं इससे क्या होगा कि बैंगन जलेगा नहीं जी और अंदर तक सिक जाएगा थोड़ा इन्हें कापी देवानू चाह का, काटना नहीं है इसको जस्ट ऐसे पोक करना है जी कोई भी आप लाइफ कह सकते हैं और आप इसके अंदर लहसुन भी डाल सकते हैं लहसुन की कनिया जैसे आप पोक कर रहे हो उसके बाद अंदर डाल सकते हैं लहना अंदर आज की देना हाँ अगर आप चाहिए ये तो आप इसमें डाल सकते हैं ठीक है भूलने से पहले घर के टाइम में इसे पोक करने के बाद थोड़ा सा तेल लेंगे जी इसे तो तो अच्छे से ग्रीस कर देंगे जी तेल से क्या होगा कि वो जलेगा नहीं और धीरे धीरे वो पक जाएगा अब हम इसे भुनेंगे ऑयल हमने लगा दिया है अब हम क्या करेंगे अब हम इसे किचन में सेकने जाएंगे ठीक है गैस पर यानी अब हमें इसे हाँ, अच्छे कर... से भुनना है इसको ओके गैस ठीक है आपण रिंगण हवे थोडी बैंगल तयार हो गया है, गुनके एकदम रेडी है રશ્મિ રીંગણ આપણું શેકાઈ ગયું છે હવે શું કરવાનું છે જી અભી હમ ઇસકો પીલ ઓફ કરેંગે જી યે બધી પરત એને કાઢી દેવાની છે हमने जो तेल लगाया था इसका उसके ऊपर उस वजह से इजीली हम इसको पील कर पा रहे हैं। जी अगर हमने वो यूज नहीं किया होता तो ये भी थोड़ा मुश्किल रहता है ऑयल लगाए तो प्रॉपर रीते नीक सके सॉफ्ट थी गयु खूब सरस रीते शेकाई गयु जी ते क्या शीखे बनाता जी मैंने मेरी मैं मम्मी से सीखा તમે ખૂબ જ કુકિંગના શોકીન લાગો છો જી જી શિયાળામાં ખાઈ શકાય એવું સરસ મજાનું આ વસાણ છે મજા પણ આવે ખાવામાં જી દસ કે જે સ્ટીક રિમૂવ કરી દેજે એસે મેશ મેશ કરવાનું છે ત્યારબાદ તેને પ્રોપરલી મેશ કરી દેવાનું છે જી શેકાયા બાદ એ સોફ્ટ થઈ ગયું તો એટલે પ્રોપર રીતે મેશ પણ થઈ જશે હા જી ફાયદા પણ ખૂબ જ છે વિટામિન્સ સાથે પ્રોટીન પણ ખૂબ જ મળતું હોય છે ઇસમે આયરન કોફી હોતા બ્રેઇન કે ઘણું સારું હોય છે હા જી ગેસ ચાલુ કરી છે હા થોડાસા તેલ ડાલે બે થી ત્રણ ચમચી જેટલું આપણે તેલ લીધું છે હા થોડા ગરમોને લઈને આમ મિસમે જીરા ડે જી ગરમ થયા બાદ તેમાં જીરું ઉમેરવાનું છે હા પણ એક ચમચી જેટલું તમે લીધું છે હા એક બડી ચમચી क्रैक होने देना जैसे जीरा भुन जाता उसके है, उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे ठीक है एक छोटी प्याज बारीक कटी हुई हमारे लिए डुंगी अपने यहाँ छे जीरो पशी गैस थोड़ा कम जी

बैंगना शाक ये विंटर्स में खावा मा तो बहुत मजा आती हाँ। मोस्ट ऑफ ए बहुत गरम गरमा गरम अगर साथे तो तो मजाच पड़ी जाए हाँ और देखा जाए तो बैंगन सभी मौसमों में मिलता है तो बहुत ईजी आप कभी भी बना सकते हैं इसे सर्दियों का वेट करने की भी जरूरत नहीं है अब हम इसमें टमाटर डालेंगे छोटा कटा हुआ ठीक है टमाटर आप में ऐड करिए हाँ टमाटर के साथ ही हम डालेंगे मसाले जी तरह तर नाकी हाँ। देना है हाँ तुरंत डाल देना। हल्दी छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच जी नमक स्वाद अनुसार हरी मिर्च ने पहले ही ज्यादा डाली हुई है तो लाल थोड़ी कम डालेंगे ठीक है अर्धी चमची જેટલું લાલ મરચું આપણે યુઝ કર્યું છે અજી થોડો ગરમ મસાલો અને ધનિયા પાવડર મસાલો ઓર ટામેટાં કોમ पकने देंगे बधु मिक्स कर कूक थवा देवा है हाँ ठीक करीबन तीन से चार मिनट लगेगा इसे पकने में एट थोड़ा स्टीम आप देवानु त्या सुधी हाँ जब तक वो थोड़ा टेन्डर नहीं हो जाए टमाटर ठीक है और वो मसाले भी उस टाइम तक पक जाएंगे ओके आज थोड़ी तेज मीडियम मीडियम कर सकते हैं स्टीम स्टीम आ, आ गया है हाँ जी स्टीम जी। आ गया है हम देख लेते हैं पक खुशबू भी, भी बहुत अच्छी आ रही है जी ये पक गए हमारे टमाटर जी अब हम इसके अंदर मैश किया हुआ बैंगन डालेंगे ठीक है। मैश करेला रिंगणा है मैं उमेर वानुश है साथ ही थोड़ा पानी डालेंगे जी ताकि नीचे चौटे नहीं इतने हाँ और वो बैंगन जो है वो थोड़े पक जाए प्रॉपर रीते शेकाया था इतने फटाफट कूक थवा में वार नहीं लगे जी इसे थोड़ा मैश करते रहिएगा जी इतने प्रॉपरली ये मिक्स थी जाए हाँ उसका टेक्सचर भी थोड़ा अच्छा आ जाएगा बस अब हमारा ये बैगन का भरता तैयार है जी अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे ठीक है बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है जी इसके अंदर हम गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा अगर कम लगे तो वापस हम ऊपर हाँ, से डाल सकते हैं गरम मसाला हुआ चाट मसाला आप दही भी ऐड कर सकते हैं उसे दही डालने से क्या फर्क होगा थोड़ा टेस्ट उसका अलग हो जाएगा और अच्छा लगेगा अब हम इसको गैस बंद करेंगे गर्मा गर्म बैगन का भरता रेडी है जी हम तो इसको गार्निश करेंगे जी

સરસ મજાના રીંગણનું ભરતું બનીને રેડી થઈ ગયું છે આની રીત તમને ચોક્કસથી લખાવીશ પણ આને ચાખ્યા બાદ